जिनको फ्लूइड कम हो जाता है, घुटने में कड़कड़ की आवाज़ आती है, अब वो डॉक्टरों के पास जाते हैं, एक्सरे देखा जाता है, एक्सरे में इतना सारा गैप नज़र आ रहा है तो उसको बताया जाता है तेरे घुटने में गैप आ गया, तो वो भी कहने लग जाते हैं जब डॉक्टर ने कहा ऑपरेशन करवा लो तो करवा देते हैं। वो उससे बचने के लिए अपने रसोई घर में जाइए और इसको हवा ना बनाइए, इसको दिमाग पे बोझ ना बनाइए, और रसोई घर में जाइए, जा कर के आप ले लीजिए काले तिल ले लीजिए काले, और उसमें डाल दीजिए खसखस। खसखस जो होती है, ये दोनों चीज़ों को बराबर मात्रा में लेकर के अपने तवे पर इसको अच्छे से भून लीजिए। तवे में डाल दिया, कढ़ाई में डालकर इसको भून दीजिए अच्छे से। भून करके इसका जब कुरकुरा हो जाए तो इसको थोड़ा हवा लगा के ठंडा होने पर इसको पाउडर बना दो, मिक्सी में डाल के ग्राइंड कर दो। तो आधा पौना चम्मच, कोशिश करो कि एक छोटा चम्मच पूरा, इसको खाओ शाम को 4-5 बजे चाय के टाइम, चाय के साथ या पानी के साथ, गर्म पानी होना चाहिए, ठंडा नहीं होना चाहिए। उसके साथ खाना शुरू कर दो, थोड़े दिनों में फ़र्क नज़र आता है।